नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यदि आपकी मोटरसाइकिल से भी आपको महसूस होता है कि पहिए का एक राउंड पूरा होता है और कट की आवाज़ आती है इंजन यहाँ जैसे ही हमारा पहिया एक राउंड पूरा करता है और उसमें से कहीं एक बार आगे और पीछे कट की आवाज़ आती है और यहाँ इंजन के पास से भी हमें वो आवाज़ महसूस होती है और यहाँ पीछे से भी वो आवाज़ हमें ऐसा लगता है कि आ रही है। तो ऐसी स्थिति में हमें बहुत से मैकेनिक लोग बता देते हैं कि भाई इसका चैन स्पॉकेट ख़राब हो गया या इसका बेरिंग टूट गया, या बहुत सी जगहों पर तो इंजन तक में आवाज़ बता दी जाती है वो। लेकिन ऐसी आपको भी आवाज़ आपकी मोटरसाइकिल में भी यदि आ रही है तो आप उसको घर पर ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसका चेन लॉक खोल लीजिए और चेन लॉक के यदि ओरिंग वाली चेन है तो भी ठीक है, और प्लेन चेन है बिना ओरिंग वाली चेन है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अधिकतर CD डीलक्स में ऐसी आवाज़ आती है, बाकी ओरिंग वाली चेन में भी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो सबसे पहले चेन लॉक को खोल लीजिए और उसको अच्छी तरह से साफ़ करके चेक कीजिए। तो यहाँ पर ये जो आप सफ़ेद निशान देख रहे हैं अंदर की साइड, ये निशान बहुत ज़्यादा कट जाता है तो आवाज़ आने लगती है। बाकी इस मोटरसाइकिल में ऐसी दिक्कत नहीं है। इस मोटरसाइकिल का चेन लॉक ख़राब नहीं है, इसमें ये सूखा चल रहा था बिना लुब्रिकेशन के, इस वजह से ये आवाज़ बना रहा था। तो इसको हम खोल करके अच्छी तरह से लुब्रिकेट करेंगे। और ये देखिए, ये नया चेन लॉक है और ये पुराना है, तो दोनों ही चेन लॉक इसके सही हैं। इसका पुराना चेन लॉक भी ठीक है। तो हम इसी चेन लॉक को गाड़ी में फिट करेंगे, उसको अच्छे से ग्रीसिंग करके। तो सबसे पहले इसके चेन लॉक को अच्छी तरह से साफ़ कर लें और इसके जो ओरिंग हैं उनको भी निकाल करके अच्छी तरह से साफ़ करें। और इसको जो चेन है जहाँ पर लॉक लगाना है उस जगह को भी अच्छे से साफ़ कर लें। क्या होता है, जब इसमें ग्रीस हम पहली बार लगाते हैं और उसी ग्रीस को चलाते रहते हैं तो ग्रीस सूख जाता है और वहाँ पर उसको जाम करने लगता है चेन लॉक को, तो इस वजह से ये आवाज़ बनने लगती है। तो इसको हमें चेन लॉक ज़रूरी नहीं है कि चेन लॉक बदलना ही है, बस चेन लॉक की अच्छी तरह से, अगर चेन लॉक सही है तो उसकी अच्छी तरह से सफाई करें और उसमें ग्रीसिंग करके उसको वापस से फिट कर देना है। तो ये देखिए, इसकी हमने चेन की सफाई कर ली है। अब चेन लॉक में हमको अच्छे से ग्रीसिंग करनी है। चेन लॉक को के दोनों पिन को अच्छे से ग्रीस कर देना है और एक दो बार इसको अंदर बाहर करना है चेन के, ताकि ग्रीस चेन के अंदर तक अच्छे से चला जाए। इस तरह से अच्छे से ग्रीसिंग करना है और फिर इसके बाद दूसरे तरफ के हिस्से को भी इसी तरह से हमें ग्रीसिंग करनी है। और फिर इसके बाद इसमें जो ओरिंग लगे हुए हैं चेन में, अच्छी तरह से ओरिंग, दोनों ओरिंगों को फंसा देना है। दोनों तरफ के हिस्सों में चेन के जो ओरिंग हैं, 4 ओरिंग निकलेंगे, उन चारों ओरिंग को हमें इस तरह से लगा देना है। और फिर इसके ऊपर की लॉक वाली जो पत्ती होती है उसको लगाना है और फिर इसके बाद इसके लॉक को लगाना है। ये देखिए, लॉक की पत्ती हमने लगा दी है। और क्या है, ओरिंग वाली चेन रहती है तो थोड़ा ये लॉक जो होता है वो टाइट बैठता है, तो इसको थोड़ा प्लास से दबा करके और फिर इसको हमें लगा देना है। इतना करने से आपकी मोटरसाइकिल में जो एक राउंड होने पर आपको महसूस आवाज़ होती है ना, वो आवाज़ बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगी। यदि आपकी मोटरसाइकिल का चेन स्पॉकेट आपको लग रहा है कि ठीक है, यदि 15,000 या 20,000 के आसपास आपकी मोटरसाइकिल चली है और कटाने की उसमें आवाज़ आ रही है, तो आप चेन लॉक बदल करके इस आवाज़ को ठीक कर सकते हैं। ऐसी ही जानकारी से भरी वीडियो हम आपके लिए और भी लाते रहेंगे, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें
वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।